In this video, we will discuss histology of liver part 2. We already discussed in the first video classic lobules. Now in this video, we will discuss hepatic axons and portal lobule. We will discuss about hepatic axons and portal lobule. Number 1, hepatic axons, and second, portal lobule. First, we will talk about hepatic axons. Hepatic axons, we divide liver parenchyma to hepatic axons on the basis of oxygen content and blood supply. So what is hepatic axons? Hepatic axons is adjacent area between two classic lobules. It is, we will first draw classic lobule, two classic lobule. So it is one classic lobule and it is second classic lobule. Here is central vein and here is also central vein. So the area between two adjacent classic lobule, we call it hepatic axons. It is a diamond shape. Hepatic axons we divide into two axes. One is short axis and other is long axis. Long axis is between two central vein. So it is long axis, and short axis it is between two adjacent portal triad. So it is short axis. It is long axis. In the long axis there are three zones. There are three zones. Zone 1, zone 2, and zone 3. Here will be zone 3 near to central vein. It is zone 3, and there will be intermediate zone. And there will be zone 1. We know that there in this area there are portal venules and hepatic arterioles. So this area have more blood supply. So zone 1 area have better blood supply. And zone 3 area is far from these hepatic venules and portal venules and hepatic arterioles. So zone 3 area will have less blood flow. Zone 3 area will have less blood flow. We talk about hepatic axons. Hepatic axons is a diamond shape. So there will be sinusoids, and there will also be sinusoids. So it is a diamond shape. We then divide it into three zones: zone 1, zone 2, and zone 3. It is zone 2. Zone 1 is near to zone 1. Here will be hepatic arterioles and portal venules. So this area have more blood supply and oxygen. So zone 1 area have better blood flow. Zone 2 area have intermediate blood flow, and zone 3
as near to central vein and as far away from these hepatic arterioles and portal venules. So zone 3 area have less blood flow. There will be hepatocytes in this area, it is parenchyma, so there will be hepatocytes. The hepatocytes which is near to zone 1 will have much will have more blood flow and oxygen, and zone 3 hepatocytes will have less blood flow and oxygen. Zone 3 is near to central vein, so it is also called zone 3 hepatocyte is near to central vein. So these hepatocytes is also called pericentral hepatocytes. तो यही लिखता हूँ, जोन 3 के जो हेप्टोसाइट्स है वो सेंट्रल वेन को करीब है, ब्लड फ्लो से दूर है. तो सेंट्रल वेन की जो हेप्टोसाइट है इसको कहते हैं पेरिसेंट्रल हेप्टोसाइट्स. जोन 3 हेप्टोसाइट्स इज कॉल्ड पेरिसेंट्रल हेप्टोसाइट्स. अभी ये हमने डिवाइड किया. अब परस करें, अगर लीवर को क्रोनिक इन्फ्लेमेशन है तो पहले कौन से हेप्टोसाइट्स सफर होंगे? पहले जोन 1 वाले हेप्टोसाइट्स सफर होंगे, क्योंकि यहाँ पर इन्फ्लेमेटरी सेल्स आएंगे पहले ब्लड में, तो जोन 1 एरिया पहले सफर होगा. इस तरह अगर टॉक्सिन आए तो कौन सा एरिया फर्स्ट जो है सफर होगा? जोन 1 हेप्टोसाइट जो है पहले वो सफर होगा, क्योंकि वो ब्लड को करीब है, तो ये वाला हेप्टोसाइट जो है ये सफर होगा. इस तरह जोन 3 के ये उल्टा है, मतलब जोन 3 में जो अगर टॉक्सिन आए तो जोन 3 लीस्ट होगा, लास्ट में ये जो है ये सफर होगा. इस तरह अगर इन्फ्लेमेशन हुआ तो जोन 3 एरिया जो है ये लास्ट में सफर होगा. इस तरह अगर इस्कीमिया हो गया, कंजेनिटल हार्ट अटैक वगैरह जो भी हो, अगर इस्कीमिया लीवर को हो गया तो जोन फर्स्ट एरिया जो है ये फर्स्ट में सफर नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर फिर भी ब्लड सप्लाई कुछ ना कुछ होगी. लेकिन जोन 3 एरिया जो है इसकी ब्लड सप्लाई ख़त्म होगी या कम होगी, तो जोन 3 एरिया जो है ये पहले सफ़र होगा, जोन 1 एरिया पहले सफ़र नहीं होगा. तो ये थी बात, हमने जो बात की ये था हेपेटिक एक्सिनेस के बारे में. अभी सेकंड हम बात करेंगे पोर्टल लिव्यूल की. तो दूसरा हमारा क्या है? पोर्टल लिव्यूल. लीवर क्या है? लीवर एक्सोक्राइन सिक्रीशन भी करवाता है पर एंडोक्राइन सिक्रीशन भी करवाता है. एक्सोक्राइन मतलब जो कि डक्ट्स के जरिए करवाता है. तो लीवर क्या सिक्रीट करता है? बाइल. वो डक्ट्स में जाता है, तो इस तरह लीवर एक्सोक्राइन सिक्रीशन भी करवाता है और एंडोक्राइन सिक्रीशन भी करवाता है. तो जो पोर्टल लिव्यूल है, ये जो हम मैंने अभी बात करेंगे इसकी एक्सोक्राइन सिक्रीशन की. तो पोर्टल लिव्यूल क्या है? पहले हम तीन क्लासिक लिव्यूल ड्रा करेंगे. ये एक क्लासिक लिव्यूल हो गया, ये दूसरा हो गया, और ये तीसरा हो गया. यहाँ पर क्या होगी? सेंट्रल वेन. बाइल कहाँ से जाती है? फ्रॉम सेंटर टू पेरिफेरी. तो हम ये तीन जो है, ये तीन सेंट्रल वेन इमेजनरी कनेक्ट करेंगे इस तरह और इस तरह. अभी ये जो स्ट्रक्चर हमें हासिल हुआ इसको कहते हैं पोर्टल लिव्यूल. सो इट इज कॉल्ड पोर्टल लिव्यूल. वी विल कंसीडर थ्री क्लासिक लिव्यूल्स एंड देन वी कंसीडर three central veins and imaginary connect them. The structure which we obtain we call it portal lobule. So ye kya hai? It is portal lobule.
ये जो यहाँ पर पोर्टल ट्रैक्ट है वो क्या है, सेंटर में है बिटवीन दीज थ्री क्लासिक रिव्यूज। तो ये क्या है, ये जो पोर्टल ट्रैक है ये सेंटर में है, ये कहाँ से जाती है, फ्रॉम सेंटर टू पेरिफेरी, और फिर ये लास्ट में बाइलडक्ट में, ये जो है बाइलडक्ट में फिर रिलीज होगा, ये जो बाइल है बाइलडक्ट में जाएगा। तो ये सारा था पोर्टल लिब्यूल के बारे में। सो जब हम एग्जोक्राइन पोर्शन की बात करेंगे, जब हम बाइल की बात करेंगे, तो हम किस चीज़ को ज़्यादा कंसंट्रेट करेंगे, पोर्टल लिब्यूल को। और जब हम एंडोक्राइन सिक्रीशन की बात करते हैं, जब हम एंडोक्राइन सिक्रीशन की बात करेंगे तो हम किस चीज़ को ज़्यादा कंसंट्रेट करेंगे, क्लासिक लिब्यूल को। तो ये सारा था हिस्टोलॉजी ऑफ लिवर।